सो हेलो दोस्तों, क्या आपके मोबाइल में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है? मतलब कि आपके मोबाइल में साउंड ही नहीं आ रही है, या फिर आपकी बहुत ही कम साउंड आ रही है, या फिर आपकी बिल्कुल ही साउंड नहीं आ रही है आपके मोबाइल में। तो आप बिल्कुल सही वीडियो देख रहे हैं। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने मोबाइल की साउंड प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हैं। तो उससे पहले अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को लिए सब्सक्राइब और वीडियो को लीजिए लाइक। सो सबसे पहले आपको करना क्या है कि आपके मोबाइल की सेटिंग्स में आपको आ जाना है। तो सेटिंग्स को मैं सबसे पहले ओपन कर लेता हूँ। जैसे आप लोग सेटिंग्स में आते हैं, उसके बाद करना क्या है कि यहाँ पे आपको थोड़ा नीचे आना है और यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन। तो इस पर क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक कर देते हैं, सबसे पहले आपको करना क्या है कि यहाँ पे आपको ढूंढ लेना है कि आपका अगर साइलेंट मोड है या आपका ऑन है तो इसको आपको ऑफ कर देना है। और साथ साथ आपकी ये जो सारी रिंग टोन है इनको आपको फुल कर देना है। ये जो आप देख सकते हैं इन सबको फुल कर देना है। जैसे आप ये कर देते हैं, उसके बाद अब आपको करना क्या है कि आपको दोबारा से यहाँ पे सेटिंग्स में आ जाना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है डू नॉट डिस्टर्ब। डू नॉट डिस्टर्ब मोड एक आपके मोबाइल में होता है, जो कि अगर ऑन है तो वहाँ पे भी आपको साउंड की प्रॉब्लम आ जाती है। तो इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको डू नॉट डिस्टर्ब मोड देखने को मिल जाएगा। इसको आपको ऑन है तो इसको ऑफ कर देना है। तो ये आपको कर देना है। जैसे आप कर देते हो, उसके बाद अब आपको करना क्या है, होम स्क्रीन पर आना है। आने के बाद आपको करना क्या है कि एक बार अपने मोबाइल को स्विच ऑफ करके ऑन कर लेना, रिस्टार्ट कर लेना। जैसे आप रिस्टार्ट कर लेते हो, उसके बाद आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाती है। अगर फिर भी कोई दिक्कत आती है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं।